ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास आईटेल A80 स्मार्टफोन है और उसमें कॉल पर बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पर मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल आने पर आवाज़ नहीं आने वाली प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम आ रही है तो इस पर क्लिक करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन आ सकता है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों ऑटो सेलेक्ट आपको यहाँ पर ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर हायर नेटवर्क पे ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को जो है वो ऑन करिए। उसके बाद दोस्तों फ़ोन के पावर बटन पे टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पे बात करते समय आवाज़ जो है वो आने लगेगी।